हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। मैं मिस्टर ब्लॉगर UK04 नैनीताल से राहुल। और आज हम आपको डोमिनार को विदाउट एग्जॉस्ट, हमने एग्जॉस्ट निकाल रखा है आज डोमिनार का, आपको दिखाते हैं। तो गाइस, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जो मेरी वीडियो में नए हैं तो उनको क्या करना है, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। जो आज का जो एग्जॉस्ट निकाला है ना हमने डोमिनार का, कैसे दिख रही है आपको मैं दिखाता हूँ। ये देखिए, डोमिनार का एग्जॉस्ट निकाल रखा है हमने। और हेलमेट को हम थोड़ा सा आगे रख देते हैं यहाँ पर। अब बाइक स्टार्ट करते हैं। ये देखो, आवाज़ देखिए गाइस, क्या प्यारी आवाज़ आ रही है यार। गाइस ये देखिए, आवाज़ सुनिए यार, क्या प्यारी आ रही है। और जो आज का जो ब्लॉग में, मतलब 1 मिनट का ब्लॉग होगा, कोई नहीं, आप लोगों के लिए 1 से 3 मिनट के बीच के लिए हम आपका ब्लॉग एडिटिंग करके 2 या 3 मिनट को बनाएंगे। जो एग्जॉस्ट की आवाज़ है ना गाइस डोमिनार की, भाई एक तरफा विदाउट एग्जॉस्ट है। बस एग्जॉस्ट हमने आज निकाल रखा है, इसी चक्कर में एग्जॉस्ट आपको दिख रहा होगा निकला हुआ। अब हम इसका साउंड सुनाएंगे। अब देखिए गाइस, इसका जो साउंड है ना कैसा हो जाएगा। ये देखिए गाइस, ये भाई गाइस, ये है भी इसका साउंड। और जो ये है इसका साउंड, ओरिजिनल साउंड है। तो अब हम जाते हैं यहाँ से घर को। हम एक एग्जॉस्ट चेक करने आ रखे हैं, हिमालय दर्शन। और यहाँ बर्फ़ अभी भी है, देख सकते हैं आप लोग। मगर गाइस एग्जॉस्ट जो है, मज़ा आ गया। मतलब इसमें हम नया एग्जॉस्ट लगाएंगे। हमारे साथ है आकाश, और नीचे को भी बर्फ़ है। मतलब अभी भी टूरिस्ट आ ही रहे हैं यहाँ, मगर लोगों का जो रिएक्शन होगा यहाँ से नीचे जाने वक्त, वो देख के बनाएंगे अभी हम। तो बने रहिए वीडियो में। देखिए, हिमालय दर्शन में अभी भी बर्फ़ है और हम जा रहे हैं घर की साइड को विदाउट एग्जॉस्ट। और आवाज़ सुनिए गाइस, कितनी प्यारी आ रही है इसकी आवाज़। और गाड़ी वाले बहुत तेज जा रही है। लड्डू को देखकर लड्डू। वीडियो बहुत हिली है यार। आकाश बैठ चुके हैं भाई। आवाज़ सुनो भाई, एक तरफा आवाज़ आ रही है अब तो महंगा एग्जॉस्ट की। आपको एग्जॉस्ट निकाल और इस तो मतलब 7 नंबर में आज हिला के रख देना है। हम हिमालय दर्शन तक गए थे। आवाज़ जो है एग्जॉस्ट की भयंकर, मतलब अभी से ही आवाज़ इतनी तगड़ी है तो क्या ही कहें हम। यार एक तरफा आवाज़ लग रही गाइस आज तो, मतलब एग्जॉस्ट इतना आवाज़ इतनी प्यारी कर रहा है ना। और गाइस भाई मज़ा आ गया। मतलब एग्जॉस्ट के बिना तो गाड़ी एकदम, मतलब पूछो मत यार गाइस, दिल खुश कर दिया। मतलब